ये देखिए, आप सबको नमस्कार। पहले चक्के ये देखिए महिंद्रा 215 है, युवराज एक पिस्टन का है। ये है टंकी, बड़े ट्रैक्टर वाला स्प्रे करने वाला। ये देखिए बड़ा ट्रैक्टर वाला है, छोटे ट्रैक्टर में लगा है। ये है प्रेशर 2 नाजिल का। फिर और देखिए ये पाइप है, 200 मीटर पाइप है। देख 1000 लीटर आता है इसमें, और उस 1000 लीटर आता है इसमें। हमारा नाम रितेश प्रजापति। मोबाइल नंबर 9555 92 62 17। ये देखिए लेवा भी करता है। ये बैटरी है। आपसे धन्यवाद है। एक लाइक तो बनता ही है, एक सब्सक्राइब। ये बम्पर इसका है, बम्पर। इसमें कोराजन है। ये 8-18 टायर लगता है पिछला वाला। आगे वाला लगता है, 5, 20, 14 लगता है ये बैटरा। ये स्प्रे होता है, 1000 लीटर है और 2000 रुपये टंकी है। ये देखिए फंस गया है बहुत बुरी तरह से। मैं भी ऊपर जा रहा हूँ स्प्रे करने। कैसे कर रहे हैं, देखिए वहाँ स्प्रे हो रहा है इसी के नाम। नाम तो ही मेरा जान लिया है। एक नंबर और लिख लीजिए, 9721 98 96 25।